हेलो फ्रेंड, मैं हूं मुकेश आजम। आप देख रहे हैं आजम सर्विस। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। ये एलजी का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है, फुल्ली ऑटोमेटिक। इसका स्पाइडर टूट चुका है, देख सकते हैं। इसका स्पाइडर पूरा टूट चुका है। तो आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। ठीक है, वीडियो में बने रहिए। देख सकते हैं ये इसका स्पाइडर जो है टूट चुका है। तो टूटने का कारण क्या है? इसका अंदर सर्फ यूज़ किया जाता था, तो सर्फ में एसिड होता है और भी बहुत सारा पदार्थ होता है जो इसका एल्युमिनियम को खा लेता है, डैमेज कर देता है। ये स्पाइडर जो होता है वो एल्युमिनियम का होता है। तो देख सकते हैं ये एल्युमिनियम का है। तो इसका अंदर में बहुत सारा कार्बन आया हुआ है। तो इसको पहले ब्लू लैंप से हीट करके इसको पूरा गर्म कर लिया जाता है। देख रहे तब जाके इसका नट जो है बोल्ट बहुत आसानी से खुलता है। देख सकते हैं बहुत शक्ति लगता है इसके लिए। इसको हीट करके इसको ब्लू लैंप से इसको हीट करके लूज किया जा रहा है। तो इसका खराब होने का कारण वही है, आपका सर्फ यूज़ किया जाता है। जो लोग ये सब घटिया सर्फ यूज़ करता है जो लोग, इसीलिए फ्रंट लोड हो या टॉप लोड हो, सब में लिक्विड यूज़ करना चाहिए। मशीन को लिक्विड के लिए ही डिज़ाइन किया जाता है। तो सर्फ में जो रहता है क्या, उस सर्फ में रहता है एसिड, कॉस्टिक ये सब रहने के कारण इसका अंदर में जो एल्युमिनियम का जो ये है उसको खा लेता है। तो उसको रिप्लेस करेंगे। रिप्लेस करने के लिए इसका जब भी रिप्लेस करेंगे तो इसका वाशर और बेयरिंग चेंज करना पड़ता है। इसमें जो बेयरिंग आता है 6205 6206, दो साइज का बेयरिंग यूज़ होता है। एक आपका सील जो रहता है वाटर सील, इसको बदलना पड़ता है। देख सकते हैं ये पुराना वाला है 6205 है, ये 6206 है, दो ठो है। तो इसको रिप्लेस कर देंगे। वीडियो बना रही है। पहले इसको फिर रिप्लेस करने से पहले इसको जितना भी गंदगी है सब साफ़ कर लेना पड़ता है। क्योंकि जब भी जब भी वॉशिंग मशीन रिपेयर करते हैं हम लोग, तो उसका अंदर में जितना भी कचरा है सबको रिमूव कर लेना पड़ता है। तो क्या है सही रहता है। वरना बिना खोले ही अगर वॉश करना हो तो ड्रम क्लीनर से हम लोग वॉश कर सकते हैं, मगर जब मशीन खुला हुआ है सर्विस कर लेना ही अच्छा है। तो देख सकते हैं कितना ये गंदगी है। तो पहले मोटा जितना गंदगी है सबको निकाल लेंगे और उसके बाद इसको पूरा साफ कर लेंगे। ठीक है, तो इसको साफ करने से पहले इसके अंदर में जो देख सकते हैं हीटिंग अलाइनमेंट पकड़ने का जो एक स्टील होता है उसको भी रिमूव कर लेंगे। तो वीडियो में बने रहिए आप लोग लास्ट तक। ये एलजी का फ्रंट लोड TPI को स्क्रीन टच पैनल है इसका। बहुत अच्छा मशीन है, एलजी का है ये। तो ख़राब होने का कारण ये सर्व यूज़ किया जाता था, कस्टमर इसको सर्व यूज़ किया करता था, इसलिए ज़्यादातर ये 4-5 साल के अंदर ही ख़राब हो जाता है। अगर लिक्विड यूज़ किया जाए तो 10 साल में भी इसका स्पाइडर में वीक नहीं होता है, क्योंकि लिक्विड में उतना हेवी केमिकल नहीं होता है जो पाउडर में होता है। तो देख रहे हैं ये हीटिंग अलाइनमेंट पकड़ने का जो स्टील है इसको भी रिमूव कर लेंगे। तो क्या है, साफ करने में आसानी होगा। देख सकते हैं ये हो गया है। अब इसका जो स्क्रू है उसको लगा कर रख देंगे। और ये ड्रम का जो सामने का पोजीशन है इसका भी अंदर में ड्रम कटने ख़राब होने के कारण झूल गया था सामने में, और उसका फ्रंट काट चुका है, दाग दे दिया है, हो गया है। तो वो जो दाग हो गया है उसको एमसील से फिलअप कर देंगे। देख रहे हैं वॉश कर लिए हैं। वॉश करने के बाद उसका बेयरिंग भी लगा दिया गया है। बेयरिंग लगाने के बाद सील भी लगा दिया है। अब नया ये स्पाइडर है। देख रहे हैं पूरा चकाचक हो चुका है मशीन। अब क्या है, ये दूसरे दिन काम करने आए थे हम लोग, वो दिन रात हो गया था ज़्यादा।
तो इसका जो स्पाइडर नया है, देख सकते हैं कितना हेवी स्पाइडर होता है जो सर्प खा लेता है और ख़त्म कर देता है। तो उसको लगाने के लिए हम देख रहे हैं नया स्पाइडर आ चुका है। इसका मार्केट में अलग अलग जगह अलग अलग दाम हो सकता है। किसी जगह पे इसका 2000 लेता है, किधर 2500। अलग अलग मार्केट में अलग अलग दाम होता है, क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। देख सकते हैं ये हीटिंग अलाइनमेंट लगा चुके हैं उसके अंदर में, और सील भी लग चुका है। और ये इसका ड्रम का बैक कवर है, बैक कवर भी लग चुका है। और इसका जो फ्रंट कवर है उसका कट चुका था, थोड़ा दाग हो गया था ड्रम का घसने का कारण। तो उसको हमें एमसील लेके, उसको वाइड एमसील लेके फिलअप कर दिया। देख सकते हैं ऊपर में सादा सादा दाग हो गया है कटिंग करने का। जितना ये सब फिट करने के बाद सारे स्क्रू लगा दिया गया है। इसका जो नीचे का जो शॉकर होता है उसमें थोड़ा ग्रीस डाल दे रहे हैं, जबकि इसका शॉकर में ग्रीस डालने से क्या होगा, इसका लॉन्जेविटी बढ़ जाएगा और इसका ड्रम सही रहेगा। देख रहे हैं दो साइड में दो स्प्रिंग में ये झूला रहता है और नीचे में दो शॉकर रहता है, बस और कुछ नहीं होता है। और सामने में दो लोड, 2 आदमी लगता है इसको फिट करने में। देख रहे हैं आराम से फिट हो जाता है, 2-2.5 घंटा में रेडी हो जाता है वॉशिंग मशीन। देख रहे हैं इसका शॉकर जो है, शॉकर लगा रहे हैं। थोड़ा टाइम लगता है शॉकर बैठाने में, क्योंकि पूरा लोड से उठाना पड़ता है। 2 शॉकर है नीचे में, ग्रीस दे के लगा दिया गया है। उसके बाद इसका स्प्रिंग में डाल के इसको लॉक कर देंगे हम लोग। देख सकते हैं लॉक हो गया है। अब इसका जो फ्रंट कवर है उसका 2 लोड लगता है और बैलेंस बोल सकते हैं, ठीक है। ये ड्रेन है इसका, ड्रेन वाल। तो इसका जो देख रहे हैं ड्रेन का जो कनेक्शन था उसको फिर से कर देंगे सही से, प्लस नोज प्लस से टान के उसको कनेक्ट कर दे रहे हैं। देख रहे हैं हो गया है, कनेक्ट होने वाला है, हो गया है। और इसका तो लेफ्ट साइड में 2 लोड रहता है, तो इससे क्या होता है मशीन भागता नहीं है और धुलाई भी अच्छा होता है। दूसरा मशीन देखिएगा बहुत सारा इधर उधर भाग जाता है, मगर ये भागेगा नहीं, ये वाइब्रेशन से वॉश होता है। बहुत अच्छा, मतलब एलजी का बहुत अच्छा टॉप मॉडल में ये मॉडल है। इसमें 4 स्क्रू आता है, नट टाइप स्क्रू, और इधर भी 4 लगेगा, ठीक है। वीडियो में थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। इसका राइट साइड में भी देख रहे हैं लगा दिया जा रहा है, 4 नट्स लगता है। लगने के बाद देखते हैं फिर इसका टॉप में एक लोड लगता है, देख रहे हैं ये टॉप में है। जैसे क्या होता है पूरा मशीन वाइब्रेशन से वॉश होता है, अंदर में भागता नहीं है। इसमें भी 4 नट लगता है, हो गया है। अब मशीन का जो फ्रंट है उसको बैठाने से पहले थोड़ा जो इसका अंदर धूल वूल है सब साफ करके लगा दिया जा रहा है। देख रहे हैं इसका जो आपका डोर लॉक है, डोर लॉक में भी 2 स्क्रू होता है, डोर लॉक में लगा दिया जा रहा है यहाँ पे। देख रहे हैं एलजी का ये सब जो फ्रंट लोड का जो डोर लॉक होता है वो वॉश करने का टाइम खुलता नहीं है, लॉक हो जाता है। इसमें चाइल्ड लॉक भी ऑप्शन होता है, कोई स्विच नहीं काम करेगा चाइल्ड लॉक एक्टिव करने से। देख रहे हैं ये डोर लॉक जो है 2 स्क्रू से लगा दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें फिटिंग करने में थोड़ा दिक्कत आता है, आपका स्प्रिंग जो सामने में डोर सील है उसका कनेक्शन करने में थोड़ा सा तकलीफ होता है, मगर हो जाता है। इसके लिए 2 टेस्टर या 2 स्क्रू ड्राइवर का सहायता से 2 आदमी कनेक्शन करेगा, हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। देख रहे हैं 2 आदमी की मदद से इसका फ्रंट कवर लगा दिया जा रहा है। फ्रंट कवर लगाने के बाद यहाँ पे 2 स्क्रू रहता है ऊपर में और नीचे 3,
टोटल 5 स्क्रू आता है। देख रहे हैं ये 10 ईयर वारंटी इसका मोटर का है। ये लगभग 40-43 हज़ार दाम पड़ता है अभी ये वॉशिंग मशीन का। उस टाइम उसका पड़ा था 36 हज़ार, कस्टमर का बोलना है। ठीक है, ये इसका जो मतलब स्क्रू है उसमें भी थोड़ा सा ग्रीस डाल दे रहे हैं, जैसे कि उस जगह पे पानी वानी जाने से जंग नहीं लगे। और ये जो सील के अंदर जो स्प्रिंग वाला तार होता है इसमें भी थोड़ा ग्रीस लगा दिया गया है, जैसे कि पानी पाने से कोई जंग ना लगे। ठीक है, देखिए इसको लगाने के लिए 2 हाथ का मतलब मदद लेना पड़ता है। एक पकड़ता है और एक लगाता है। देख सक रहे हैं एक पकड़ के है और लगाया जा रहा है। ठीक है, और देख सक रहे हैं इसका जो डोर सील है कभी ख़राब नहीं होता है। बताने का मतलब यही है कि आप लोग अगर वॉशिंग मशीन से अच्छा धुलाई चाहते हैं तो आप फ्रंट ले लीजिए, और फ्रंट लोड में उतना ज़्यादा हेवी खर्चा नहीं होता है। टॉप लोड में अगर आपका गियर बॉक्स ख़राब हो गया तो आपका मशीन में 6-7 हज़ार खर्चा हो जाता है, मगर फ्रंट लोड में जो है इसमें आपका उतना खर्चा नहीं आता। 5 हज़ार में हो जाता है, मगर इजी रिपेयर। वो भी इसके अंदर सील रहता है, ऊपर साइड में सील ख़राब नहीं होता है, बेरिंग भी ख़राब नहीं होता है। आप अगर इसमें सर्फ की जगह पर लिक्विड यूज़ कीजिएगा तो आपका 10 साल में भी कुछ ख़राब नहीं होगा। वही बात है। अब फ्रंट लोड में क्या है, आप सर्फ यूज़ कीजिए या लिक्विड, सील एक दिन कटेगा और पानी नीचे ढुकेगा। ढुकने के कारण आपका बेयरिंग में आवाज़ आ जाता है, पानी खा लेता है बेयरिंग, और जंग लगने का कारण बहुत सारा शोर करता है टॉप लोड। और टॉप लोड में आवाज़ होने से आदमी उसको रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि मिस्त्री जो बहुत ज़्यादा मिस्त्री बनाने पसंद नहीं करता, कि वो झमेला होता है। देख रहे हैं इसका जो सामने का पैनल है, पैनल लगाने से पहले इसका जो सर्फ डालने का जो बॉक्स है उसका कनेक्शन करते हैं। ये कोई मिस्त्री खोला था तो बना नहीं पा रहा था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे उसको बोला गया कस्टमर को बनाने के लिए, तो बनाने गया है। अभी सीजन का टाइम चल रहा है इसी का, इसलिए काफ़ी बिजी है, इसलिए ये रात को ही फिटिंग कर रहे हैं 11 बजे। समझ सक रहे हैं सीजन में कितना चाप होता है एसी लगाने का, फ्रिज बनाने का। जितना ज़्यादा गर्मी पड़ता है चीज़ उतना जल्दी डिवाइस ख़राब होने को लगता है। ठीक है, ऐसे देख रहे हैं इसका जो सामने का जो सर्फ डालने का जो बॉक्स है, इसका आउटलेट में जो पाइप है उसको भी कनेक्ट कर दे रहे हैं। देख रहे हैं इसमें से क्या है, पानी का सर्फ मिल के ड्रम में इन करता है। ड्रम में इन करने के बाद वॉश करता है, वॉश करने के बाद ड्रेन करता है। तो देख सकते हैं इसका जो ये जो देख रहे हैं छोटा जैसा पाइप है, इससे क्या है इसका हवा निकलने का जो मतलब एग्जिट है। अंदर में अगर हीटिंग एलिमेंट चलता है तो उसका जो हीट है उसको एक्सपेंसिव वाल्व बोल सकते हैं, मतलब हीट रिलीज़ करने के लिए ये वाल्व दिया रहता है। ब्लैक कलर का जो देख रहे हैं ऊपर में है। ठीक है, इसका जो वाटर लेवल सेंसर है उसका भी कनेक्शन कर देते हैं। इसका जो ये वाटर लेवल सेंसर है खड़ा हो गया है। अब इसका जो फ्रंट का जो पैनल है उसको लगा रहे हैं, देख रहे हैं। हाँ, लगने वाला है। ये पूरा पैनल जो स्क्रीन टच है बहुत अच्छा स्क्रीन टच है, इसमें कोई डैमेज नहीं आता है, कभी भी जल्दी कंप्लेन नहीं आता है इसका, क्योंकि इसका जो पीसीबी होता है वॉशिंग मशीन का पूरा ग्लू से सील किया हुआ रहता है, क्योंकि मॉइस्चर के लिए, जैसे कि कोई चीज़ डैमेज ना हो जाए इसीलिए। ठीक है, इसका जो पीसीबी लग चुका है। अब पीसीबी का जो पावर का कनेक्शन है, मोटर का कनेक्शन, सेंसर का, और इनलेट वाल, आउटलेट ड्रेन,
सारे का सारे कनेक्शन यहाँ पे कर दे रहे हैं स्टेप बाय स्टेप। देख रहे हैं ये भी 2 जैक है, एक इनलेट वाल का है, एक प्रेशर सेंसर का है, एक ड्रेन का है। ठीक है, बस रेडी होने वाला है ये मशीन। अब क्या है, इसका जो बैक का जो मोटर है उसका कनेक्शन करना है। तो इतना दूर तक रेडी हो ही गया है लगभग। तो आप लोग वीडियो में बने रहें। देख रहे हैं इसका जो BLDC का मोटर का जो ये कनेक्शन कॉयल है, यही कॉयल जो है स्टेट, यही BLDC है मोटर। डायरेक्ट ड्राइव बोल सकते हैं। LG का जो मोटर नहीं आता है पीछे में, यही रहता है। मतलब फीता वाला जो होता है पुली सिस्टम जो होता है मोटर, वो नहीं आता, उसमें दिक्कत आता है। मगर ये देखिए कभी भी फीता नहीं उतरता है, कभी कोई दिक्कत नहीं आता है, फर्स्ट क्लास काम करता है, कभी जल्दी डैमेज नहीं आता अगर पानी ना गया हो तो। देख रहे इसका वायरिंग हो चुका है और जो 2 स्क्रू है उसको स्क्रू लगा देंगे, टाई दे के बांध देंगे। 2 टाई से बनता है क्योंकि बहुत वाइब्रेट होता है, वाइब्रेट के कारण तार कट सकता है। देख रहे हैं इसका जो मोटर का जो मैग्नेट से है उसको थोड़ा सा साफ कर लिए, कोई चीज़ जैसे फंसा ना रहे, फंसा रहे तो मोटर नहीं चलेगा। ठीक है फ्रेंड, देख रहे धीरे धीरे ये इसका कनेक्शन कर रहे हैं। कनेक्शन होने के बाद यहाँ पर इसको टाइट करने के लिए या खोलने के लिए 2 आदमी लगेगा ही लगेगा, क्योंकि उतारने के लिए नहीं। मतलब इसका जो आपका मोटर का जो कनेक्शन है, मतलब पीछे का जो कनेक्शन है उसको टाइट करने के लिए देख रहे हैं 2 हाथ में, मतलब एक रेंच से पकड़ के है, एक पिलास से उसको मुँह पकड़ के है। देखिए घूर जा रहा है तो इसको आगे करके इसको पीछे पकड़ेंगे और जोर से दबा करेंगे तो जाके ये टाइट हो जाता है। 2 आदमी लगता है टाइट करने के लिए। तो ये हो चुका है, ये पकड़ चुका है बढ़िया से। मैं पकड़ लिया और टाइट कर रहा है, थोड़ा हेवी टाइट देना पड़ता है। टाइट हो गया है। अब इसका जो बैक कवर है इसको लगा दिया जा रहा है। तो फ्रेंड कमेंट कीजिएगा कैसा बना है ये वॉशिंग मशीन। रेडी होने वाला ही है। अब इसका जो टॉप कवर है इसको भी लगा दिया जा रहा है और इसका स्पिन मोड में ऑन करके चेक कर लिया जा रहा है कि मशीन घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। देख रहे हैं अंदर में ड्रम घूम चुका है, साउंडलेस हो गया एकदम, कोई भी साउंड नहीं है क्योंकि नया बेयरिंग लगा, नया सील लगा है और नया स्पाइडर लगा है, कोई साउंड होने का चांस ही नहीं है। तो आप लोग को मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को आजम सर्विस को और बने रहिए नेक्स्ट वीडियो में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।